Good morning, everyone. How are you all? Hope you all are enjoying this lockdown period and your studies as well with our YouTube channel Empower Education. So let's start with today's topic from HSC board, that is molecular basis of inheritance. In today's topic, we'll discuss about some important points. Let me share slides first with you and then we'll start. So molecules, molecular basis of inheritance. What is inheritance or heredity? It is passing of characteristics or traits from one generation to the next generation. Okay, means from parents to their children. Whatever the passing occurs of the genetic material, that is known as molecular basis of inheritance. What are these molecules? These molecules are nothing but DNA, RNA, and protein molecules. In today's topic, we'll discuss about nucleic acid, their definition, types of nucleic acid, functions, and differences between prokaryotic and eukaryotic genetic material, that is DNA. Now, in this today's video, we'll also discuss about Griffith's experiment, Hershey-Chase experiment, and Avery-McLeod-McCarthy experiment. These experiments, ये जो experiment है, ये DNA को genetic material proof करने के लिए ये scientist ने proof किए थे. Okay, so let's start. Now, first starts with discovery. Where from the discovery of DNA start? Frederick Mischer was a scientist in 1869. What he was a medical officer, and what he collected all the pus cells from the infections from local hospital and washed them with alkaline solution and salt solution, and he got something precipitated within that experiment, and that substance he named as nuclein. Now what is nuclein? Nuclein is nothing but the nucleic acid. After that, he found that nuclein has particular chemical properties. They are rich with phosphate content and they have acidic property. Okay, so that nuclein contains high phosphate and they have acidic property, so they are termed as nucleic acid then. Okay, so nucleic acid, what is nucleic acid? Nucleic acid is nothing but a chemical substance found within the cell which have high phosphorus content and it also has acidic property. That substance is known as nucleic acid. Mischer's nuclein was a mixture of kya tha? Wo jo nuclein tha, wo mixture tha kiska? Acid ka aur proteins ka. So it is a mixture of nucleic acid and proteins. There are two types of nucleic acid as we all know. कौन से है? DNA and RNA. ये दो टाइप होते हैं न्यूक्लिक एसिड के, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड एंड राइबोन्यूक्लिक एसिड. ओके, ये टाइप्स है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, दैट इज डीएनए एंड आरएनए. राइबोन्यूक्लिक एसिड किससे बनते हैं? बेस होता है और शुगर होता है ना, राइबो शुगर होता है. ओके, दिस इज राइबो शुगर. दे आर रिच विद फॉस्फेट ग्रुप, ट्राई फॉस्फेट ग्रुप इज प्रेजेंट हियर इन डीएनए एज वेल इन RNA. Okay, so this is ribose sugar, एक बेस होता है और phosphate rich these molecules. Okay, so basic difference क्या है? Deoxyribose में यहाँ पे अगर आप देखोगे तो oxygen जो है वो removed होता है, deoxygenated ribose sugar है और यहाँ पे oxygen जो है वो present है, ribonucleic acid. Okay, ribose पे क्या है? Hydroxyl group जो है वो प्रेजेंट होता है. सो ये बेसिक डिफरेंस है. नाउ व्हाट आर फंक्शंस ऑफ न्यूक्लिक एसिड? न्यूक्लिक एसिड के फंक्शंस क्या है? दीज आर केमिकल बेसिस ऑफ हेरिडिटी, एज वी हैव डिस्कस्ड ऑलरेडी, दैट इज दे पासेस सम कैरेक्टरिस्टिक्स और जीन्स फ्रॉम पेरेंट्स टू देयर प्रोजेनी. ओके, सो दीज आर केमिकल बेसिस ऑफ हेरिडिटी. हेरिडिटी यानी कि हमारे पेरेंट्स जो होते हैं, ग्रैंड पेरेंट्स जो होते हैं, उनमें से कुछ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हमारे में आ जाते हैं, मेरे में आते हैं, आप में आते हैं, तो दैट इज हेरिडिटी, पासिंग ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स फ्रॉम वन जनरेशन टू नेक्स्ट जनरेशन. सो दिस इज अ केमिकल बेसिस ऑफ हेरिडिटी. दे आर रिजर्व बैंक ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन. हमारे बाल कैसे बनेंगे? स्ट्रेट बनेंगे, कर्ली बनेंगे. हमारे आईज कैसे बनेंगे? छोटे छोटे बनेंगे, बड़े बनेंगे. नोज का स्ट्रक्चर जो है वो कैसे बनेगा?
हाइट जो है, ये कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो पर्टिकुलर डीएनए के डीएनए का जो सेगमेंट होता है उस पर डिपेंड होते हैं। तो वो जो है कहाँ पे इंफॉर्मेशन, वो जो है जेनेटिक इंफॉर्मेशन वो डीएनए पे स्टोर करके रखते हैं। सो दे आर ऑल्सो नोन एज रिजर्व बैंक ऑफ जेनेटिक इंफॉर्मेशन। दे मेंटेन्स आइडेंटिटी ऑफ डिफरेंट स्पीसीज। ओके, एनिमल्स जो होते हैं एनिमल्स एनिमल्स की तरह दिखते हैं, ह्यूमन बींग जो होते हैं वो ह्यूमन बींग की तरह दिखते हैं। क्यों? क्योंकि वो डिफरेंट स्पीसीज की आइडेंटिटी मेंटेन करके रखा है। किसने मेंटेन किया है? देयर मॉलिक्यूल्स, दैट इज देयर न्यूक्लिक एसिड। डीएनए जो है उनका अलग है, हमारा डीएनए अलग है। ओके, सो दे मेंटेन्स द आइडेंटिटी ऑफ डिफरेंट स्पीसीज। दे ऑल्सो कंट्रोल ऑन सेलुलर एक्टिविटीज। ओके, एज दे आर प्रेजेंट विद इन द न्यूक्लियस, जेनेटिक मटेरियल इज प्रेजेंट इन साइड द न्यूक्लियस। सो सेलुलर एक्टिविटी कौन कंट्रोल करता है, ये तो हमें पता है कि न्यूक्लियस इज द कंट्रोल, न्यूक्लियस कंट्रोल्स ऑल द सेलुलर एक्टिविटीज। सो डीएनए जो है ये भी क्या करेगा, आरएनए जो है, न्यूक्लिक एसिड्स जो है वो क्या करेंगे, सेलुलर एक्टिविटी कंट्रोल करेंगे। डीएनए डायरेक्ट्स द सिंथेसिस ऑफ आरएनए। ये जो है ये हम डिटेल में पढ़ेंगे आगे जाके नेक्स्ट वीडियो में, सेंट्रल डोगमा। ओके, सेंट्रल डोगमा इज नथिंग बट वो जो है डीएनए से आरएनए बनता है, डीएनए से डीएनए भी बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनते हैं। ये जो प्रोसीजर है दैट प्रोसीजर इज नोन एज सेंट्रल डोगमा ऑफ लाइफ, जो कि लाइफ का बेसिक प्रिंसिपल मेंटेन करके रखता है। वो सेंट्रल डोगमा यानी कि डीएनए जो है वो आरएनए बनाएगा, सिंथेसिस करेगा आरएनए का, और आरएनए जाके सिंथेसिस करेंगे प्रोटीन का। सो ये मेजर फंक्शन जो है ये परफॉर्म कौन करता है, न्यूक्लिक एसिड परफॉर्म करता है। सो डीएनए डायरेक्ट्स द सिंथेसिस ऑफ आरएनए एंड आरएनए डायरेक्ट्स द प्रोटीन सिंथेसिस बाय द प्रोसेस ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन। ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है, डीएनए से आरएनए बनता है, एंड आरएनए से जब प्रोटीन बनेगा दैट प्रोसेस इज नोन एज ट्रांसलेशन। नाउ हमें और क्या पढ़ना है, हमें ये बस रिवाइज करना है। वी हैव ऑलरेडी लर्न दिस इन आवर अर्लियर स्टैंडर्ड्स, दैट इज डिफरेंस बिटवीन प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक न्यूक्लिक एसिड। क्या डिफरेंस होता है, न्यूक्लिक एसिड्स जो होते हैं वो प्रोकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स यानी के जिनमें अर्लियर न्यूक्लियस था, प्रो यानी के अर्लियर फॉर्म्ड कैरियन यानी के न्यूक्लियस। ओके, सो अर्लियर फॉर्म्ड न्यूक्लियस जो कि इतना वेल डेवलप्ड नहीं था। ओके, वेल डेवलप्ड का मीनिंग क्या है, अगर आप ये डायग्राम देखोगे तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर क्या है, न्यूक्लियोलस प्रेजेंट है, और न्यूक्लियोलस के अराउंड क्या होता है, सारा का सारा जो सॉरी सारा का सारा जो कंडेंस्ड फॉर्म ऑफ क्रोमोसोम या न्यूक्लियर मटेरियल जो है वो प्रेजेंट होता है, एंड यहाँ पे वो जो न्यूक्लिक एसिड्स प्रेजेंट होते हैं वो यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। ओके, सो कंडेंस्ड फॉर्म में वो प्रेजेंट होते हैं। सो यू कैन सी हियर अ वेल डेवलप्ड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट अराउंड द न्यूक्लियस। ओके, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट हियर। इफ यू कैन सी दिस इमेज, यहाँ पे क्या हुआ है, प्रॉपर बाउंड ऐसा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, जेनेटिक जो है सारा मटेरियल स्कैटर्ड फॉर्म में प्रेजेंट होता है, है ना, स्कैटर्ड फॉर्म में, पर्टिकुलर शेप में वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं है, जेनेटिक मटेरियल न्यूक्लियॉइड जो है वो न्यूक्लियॉइड के फॉर्म में इधर उधर क्या हुआ है, इरेगुलर शेप में स्कैटर्ड हुआ है। सो दिस इज द मेजर एंड बेसिक डिफरेंस बिटवीन प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक न्यूक्लिक एसिड, दैट इज इट इज वेल कवर्ड और वेल एनवलप्ड विद द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, इट इज नॉट well covered or well enveloped with the nuclear membrane. Genetic material is scattered here in prokaryotes. Example, आपको पता है amoeba है, paramecium है, these are prokaryotic animals. And eukaryote, अगर हमारी कोई भी cell आप देखोगे तो ये सारे structure उसमें पाए जाते हैं. Okay, so ये basic difference है between prokaryotic and eukaryotic DNA. और एक डिफरेंस क्या होता है, आपने पढ़ा होगा डीएनए जो है हमारा डबल हेलिकल फॉर्म में होता है ना, डबल हेलिकल, सिंगल स्ट्रैंडेड है और लीनियर फॉर्म में प्रेजेंट होता है। यहाँ पे जो है प्रोकैरियोटिक एनिमल्स का डीएनए जो होता है वो लूप्ड फॉर्म में प्रेजेंट होता है, सर्कुलर डीएनए और
लूप टू फॉर्म में होता है, हमारा जो डीएनए है वो स्ट्रैंड्स में होता है और डबल हेलिकल स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होता है, वो हम आगे जाके देखेंगे कैसा दिखता है। ठीक है, यहाँ पे बस आप देख लो बेसिक डिफरेंस कि प्रोकैरियोट्स का जो है वो वेल डेवलप्ड और वेल मेम्ब्रेनस ऐसा जेनेटिक मटेरियल नहीं होता। ओके, सो नेक्स्ट, अर्लियर इट वॉज बिलीव दैट प्रोटीन वॉज द जेनेटिक मटेरियल। क्या बिलीव करते थे कि प्रोटीन जो है वो लार्जर स्ट्रक्चर होता है उसका, और वो बेसिक जो इंफॉर्मेशन है वो ट्रांसफर करने में हेल्पफुल होता है। लेकिन आफ्टर दिस थ्री एक्सपेरिमेंट, ग्रिफिथ्स एक्सपेरिमेंट, एवरी मैकली और मैकार्टी एक्सपेरिमेंट एंड हर्शे चेस एक्सपेरिमेंट, दे हैव प्रूवन दैट नॉट प्रोटीन बट डीएनए इज द जेनेटिक मटेरियल एंड इट इज हेल्पफुल फॉर पासिंग ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स फ्रॉम वन जनरेशन टू नेक्स्ट जनरेशन। ग्रिफिथ ने क्या किया था, ये जो है ये 1928 में ब्रिटिश मेडिकल ऑफिसर फ्रेडरिक ग्रिफिथ, इन्होंने परफॉर्म किया ये एक्सपेरिमेंट। किस पे? वो टाइम पे न्यूमोनिया जो है वो बहुत सीवियर डेथ कॉज करता था, स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया स्पीसीज जो है उस पे उन्होंने क्या किया, स्टडी किया। ही यूज्ड टू स्ट्रेन, दैट इज एस टाइप स्ट्रेन एंड आर स्ट्रेन। व्हाट इज एस टाइप स्ट्रेन? एस यानी कि स्मूथ, ओके स्मूथ था, वायरुलेंट था, वायरुलेंट यानी के सीवियर था, डेथ कॉज करता था, अगर इसका इंफेक्शन हो जाता है तो ये डेथ कॉज करता है, वायरुलेंट था वो, स्मूथ टाइप का था यानी के उसके ऊपर कैप्सूल था, ओके प्रोटीनेशियस ऐसा कैप्सूल था, एनकैप्सुलेटेड था एंड पैथोजेनिक था, डिसीज कॉज करता था और डेथ भी कॉज करता था, वायरुलेंट यानी के इट कॉजेज द डेथ। ओके, आर टाइप का जो है, यहाँ पे हमें बस ये याद रखना है कि आर टाइप जो है वो नॉन वायरुलेंट है यानी कि डेथ कॉज नहीं करेगा, डिसीज कॉज भी नहीं करेगा, नॉन पैथोजेनिक है, इट डज नॉट कॉज एनी डिसीज एंड इट इज नॉन कैप्सुलेटेड। यहाँ पे कोई भी कैप्सूल जो है प्रोटीनेशियस कवरिंग जो है जीन्स के ऊपर प्रेजेंट नहीं था, डीएनए के ऊपर प्रेजेंट नहीं था स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनिया में। सो एस यानी कि स्मूथ, आर यानी कि रफ था, वायरुलेंट था स्मूथ टाइप वाला, डिसीज कॉज करता था और डेथ भी कॉज करता था, पैथोजेनिक था यानी कि डिसीज प्रोड्यूस करता था, विच हैज एबिलिटी टू प्रोड्यूस डिसीजेस, ओके एंड एनकैप्सुलेटेड था, इसके ऊपर कैप्सूल था, रफ जो है वो कैप्सूल नहीं था, कैसा भी इरेगुलर शेप का सेल न्यूमोनिया का वो प्रेजेंट था। ओके, नाउ व्हाट ही हैड डिड, क्या किया इसने, रफ स्ट्रेन वाला पहला लिया और माइस पे एक्सपेरिमेंट किया। ओके, माइस विच हैज सिमिलर जेनेटिक कंटेंट लाइक ह्यूमन बींग, सो ही परफॉर्म एक्सपेरिमेंट ऑन माइस। व्हाट ही डिड, ही टुक आर स्ट्रेन एंड इंजेक्टेड विद इन द माइस सेल, माइस के अंदर उसने इंजेक्ट किया। इंजेक्ट करने के बाद क्या ऑब्जर्व हुआ कि माउस जो था वो अलाइव था, जिंदा था, माउस जो है वो अलाइव था। स्मूथ टाइप का लिया स्ट्रेन, ओके स्मूथ टाइप का लिया, कैप्सुलेटेड था, वायरुलेंट था, डिसीज कॉज करता था, तो माइस जो है आफ्टर इंजेक्शन ऑफ स्मूथ टाइप स्ट्रेन क्या हुआ, डेथ हुआ। हिट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन लिया, ओके हिट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन लिया तो माइस जो था वो अलाइव हुआ, ओके माइस जो था वो जिंदा रहा। क्यों यहाँ पे जिंदा रहा, हिट किल्ड था, ओके हिट किल्ड था यानी कि पूरा डेथ नहीं था, के पूरा डेथ नहीं था, सो पूरा डेड हाफ किल्ड था वो, हिट किल्ड था स्मूथ स्ट्रेन। सो हिट किल्ड करने के बाद माइस जो है वो अलाइव रहा और रफ स्ट्रेन मिक्स किया हिट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन के साथ, ओके कॉम्बिनेशन ऑफ रफ स्ट्रेन एंड हिट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन, व्हेन ही इंजेक्टेड विद इन द माइस डेड, ओके माइस क्या हुआ, डेड हुआ। क्यों ये डेड हुआ, क्योंकि आर स्ट्रेन जो था इसने कुछ तो लिया, किससे लिया, हिट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन से। क्या लिया हिट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन से, उसको उसने नाम दिया ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल। देयर इज समथिंग विच हैज बीन टेकन बाय द आर स्ट्रेन फ्रॉम द हिट किल्ड एस स्ट्रेन विच अलाउड आर स्ट्रेन टू गेट ट्रांसफॉर्म्ड इनटू स्मूथ कोटेड बैक्टीरियम। जिसने क्या किया,
आर स्ट्रेन को एस स्ट्रेन में कन्वर्ट करने में मदद किया। ओके, क्या किया? ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल, ऐसा नाम दिया उसने ग्रिफिथ ने, कि कुछ तो था जो आर स्ट्रेन ने लिया, किससे लिया? स्मूथ स्ट्रेन से लिया, हिट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन से लिया। ओके, सो एंड कन्वर्टेड देम इनटू स्मूथ कोटेड बैक्टीरियम एंड सो दे बिकम वायरुलेंट। इसलिए जो माइस था वो यहाँ पे क्या हुआ, डेथ हुआ, इसका जो है यहाँ पे डेथ हो गया। ठीक है, सो ये जो है ये हर्षी चेस का एक्सपेरिमेंट है, ये हम आगे देखेंगे डायग्राम, सॉरी एवरी मैक्लियोड मैकार्टी। हर्षे चेस एक्सपेरिमेंट में क्या किया, ये दो जो साइंटिस्ट थे हर्षे एंड चेस, उन्होंने क्या किया, बैक्टीरियोफाजेस पे एक्सपेरिमेंट किया। व्हाट आर बैक्टीरियोफाजेस? स्टेट बोर्ड में डेफिनेशन पूछा जाता है, तो बैक्टीरियोफाजेस आर वायरसेस दोज इन्फेक्ट बैक्टीरिया। ओके, बैक्टीरियोफाजेस क्या होता है, ये जो है ये स्ट्रक्चर वायरसेस का स्ट्रक्चर है। ओके, दीज आर वायरसेस दोज इन्फेक्ट बैक्टीरियल सेल, ये जो है ये बैक्टीरियल सेल है और ये वायरसेस ने क्या किया है, इनको इन्फेक्ट किया है। सो सच वायरसेस दोज इन्फेक्ट बैक्टीरियल सेल आर नोन एज बैक्टीरियोफाजेस। सो बैक्टीरियोफाजेस पे एक्सपेरिमेंट किया किन्होंने, हर्षे एंड चेस ने। क्या किया, कुछ बैक्टीरियोफाजेस को P32 और S35 मीडियम में ग्रो किया, फॉस्फोरस 32 और सल्फर 35 मीडियम में, रेडियो लेबल्ड एलिमेंट थे उनमें उसको ग्रो किया। ग्रो करने के बाद मैंने अर्लियर स्लाइड में बताया था स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए में, दैट डीएनए मॉलिक्यूल्स आरएनए मॉलिक्यूल दैट इज न्यूक्लिक एसिड्स आर रिच इन फॉस्फेट कंटेंट, है ना, फॉस्फेट कंटेंट से रिच होता है। तो इनसाइड द डीएनए, ओके, इनसाइड द डीएनए कौन जाएगा, P32 जो मीडियम था उसमें जो बैक्टीरियोफाजेस थे उन्होंने क्या किया, डीएनए के अंदर रेडियो लेबल्ड एलिमेंट शो करना स्टार्ट कर दिया। ओके, फॉस्फोरस लेबल्ड डीएनए कोर था, अंदर वाला जो था वो सारा फॉस्फोरस लेबल्ड था, और सल्फर वाला जो है वो सल्फर वाला कहाँ पे होगा, प्रोटीनेशियस कोट। ओके, जो वायरसेस का बैक्टीरियोफाजेस का जो आउटर मेम्ब्रेन जो है, आउटर कोटिंग जो है, वो सारा किससे लेबल्ड हुआ, फिर सल्फर लेबल्ड जो था एलिमेंट उससे लेबल्ड हुआ। सो सल्फर जो है S35 जो है वो मीडियम सारा कहाँ पे आ गया, उसके प्रोटीनेशियस कैप्सूल पे आया, कोट पे आया। ओके, सो ये आप यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हो, रेड वाला जो है वो सल्फर वाला है, वो सारा का सारा आउटर मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट है, और फॉस्फोरस लेबल जो है वो सारा इनसाइड द डीएनए कोर प्रेजेंट था। अब ये बैक्टीरियोफाजेस ने इन्फेक्ट किया बैक्टीरियल सेल को। ओके, सो वायरसेस ने इन्फेक्ट किया बैक्टीरियल सेल को, तो यहाँ पे प्रोटीनेशियस मेम्ब्रेन जो है वो तो बाहर के बाहर निकल जाता है, बस डीएनए अंदर आता है ना, इन्फेक्शन के बाद वायरसेस का सेल जेनेटिक मटेरियल अंदर जाता है बैक्टीरियल सेल के अंदर, प्रोटीनेशियस कवरिंग तो वैसे के वैसे बाहर रह जाता है। ओके, आफ्टर सेंट्रीफ्यूगेशन ऑफ दिस टू एक्सपेरिमेंट, इन्होंने क्या किया, सेंट्रीफ्यूगेशन किया वो जो बैक्टीरियल सेल के मीडियम में जो रेडियो लेबल्ड एलिमेंट बैक्टीरियोफाजेस डाले थे उनका सेंट्रीफ्यूगेशन किया। सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद क्या ऑब्जर्व हुआ, कि सुपरनैटन जो था ऊपर ऊपर का जो था पार्ट, उसमें सारा का सारा सल्फर डिटेक्ट हुआ। ओके, और अंदर जो है सुपरनैटेंट में कोई भी फॉस्फोरस नहीं प्रेजेंट दिखा, क्यों, क्योंकि फॉस्फोरस तो कहाँ पे प्रेजेंट है, विद इन द डीएनए प्रेजेंट है, है ना, डीएनए के अंदर प्रेजेंट है, तो वो सारा का सारा फॉस्फोरस कहाँ पे दिखा, हमें सारा ऑब्जर्व हुआ इनसाइड द बैक्टीरियल सेल। ओके, सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद रेडियो लेबल्ड फॉस्फोरस जो था वो विद इन द बैक्टीरियल सेल हमें ऑब्जर्व हुआ। सो सल्फर डिटेक्टेड इन द सुपरनैटन, यहाँ पे फॉस्फोरस जो है वो डिटेक्ट नहीं हुआ सुपरनैटन में, ऊपर जो है सेंट्रीफ्यूगेशन एक मशीन होता है जिसमें हाईली रिवॉल्यूशन होता है। हम सपोज मिट्टी डालेंगे पानी के अंदर, तो सारी की सारी मिट्टी जो है वो नीचे बैठ जाती है और ऊपर जो है वो ट्रांसपेरेंट वाटर प्रेजेंट होता है ना, तो दैट इज ट्रांसपेरेंट वाटर। वो जो ऊपर वाला ट्रांसपेरेंट वाटर है उसमें क्या प्रेजेंट होता है, सारा
सल्फर जो है वो डिटेक्ट हुआ हर्षे एंड चेस्को. सो व्हाट दे हैज कंक्लूडेड फ्रॉम दिस एक्सपेरिमेंट दैट DNA is the genetic material, not protein was the genetic material. They determined that protective protein coat was formed around the bacteriophages. Protective coat to kahan pe form hua? Around the bacteriophages, proteinaceous coat form hua. But that the internal DNA, what conferred is ability to produce progeny inside the bacterium. Okay. लेकिन जो फॉस्फोरस वाला था वो विद इन द डीएनए प्रेजेंट हुआ और बैक्टीरिया के अंदर उनकी प्रोजेनी जो है वो प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया. बैक्टीरिया की प्रोजेनी विद द डीएनए ऑफ फॉस्फोरस रेडियोलेबल एलिमेंट. ओके, सो दे शोड इन ग्रोथ प्रोटीन हैज नो फंक्शन व्हाइल डीएनए हैज समथिंग पर्टिकुलर फंक्शन. सो ये हर्षे चेस्को एक्सपेरिमेंट ने प्रूव किया. फाइनली ओके, फाइनली एक एविडेंस के साथ जो प्रूफ मिला दैट इज डीएनए इज द जेनेटिक मटेरियल नॉट प्रोटीन इज जेनेटिक मटेरियल बाय द साइंटिस्ट ग्रुप एवरी मैक्लियोड एंड मैकार्टी. ओके, इन तीनों ने क्या किया कि फाइनली एक एविडेंस दिया कि डीएनए इज द जेनेटिक मटेरियल नॉट प्रोटीन इज जेनेटिक मटेरियल. क्या किया इन्होंने, जो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया वाला ग्रिफिथ वाला एक्सपेरिमेंट था यहाँ पे आप ये जो डायग्राम देख रहे हो यहाँ पे क्या किया इन्होंने, सेपरेशन किया डीएनए का आरएनए का है ना और एंजाइम्स का. जो सारे प्रोटीन्स थे स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया के स्मूथ स्ट्रैंड में, तो स्मूथ स्ट्रैंड का इन्होंने कंप्लीट आइसोलेशन किया उसके डीएनए का आरएनए का एंड प्रोटीन्स का. आइसोलेशन के बाद प्यूरिफिकेशन किया एंड सारा का सारा जो एस स्ट्रैंड था mixed with the heat killed S strain and R strain separately. क्या किया, S strain में का DNA, RNA और enzymes जो थे proteins जो थे ये purified form में separate किए isolate किए और S strain में heat killed S strain में और R strain में separately क्या किए mixed किए. यहाँ पे आप देखोगे कि रफ जो है आर स्ट्रेन में और हीट किल्ड स्ट्रेन में सेपरेटली क्या किए इंजेक्ट किए. प्रोटीएजेस जो है, प्रोटीएजेस का कुछ फंक्शन नहीं होता तो माउस जो है वो डेथ हुआ क्योंकि कॉम्बिनेशन था हीट किल्ड का और आर स्ट्रेन का है ना. सो प्रोटीन का कुछ काम ही नहीं है, प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम का कुछ काम ही नहीं है तो एस स्ट्रेन जो है वो क्या करेगा माइस को डेथ दिलाएगा. और हीट किल्ड स्मूथ स्ट्रेन, अगर डीएनए डाइजेस्टिंग एंजाइम जो है वो डीएनए डाइजेस्टिंग एंजाइम के साथ अगर मिलाया जाए तो माइस जो है वो जिंदा रहेगा. समझ आ रहा है, आर स्ट्रेन है नॉन वायरुलेंट है, एस स्ट्रेन है हीट किल्ड है, अगर दोनों को डीएनए के साथ मिलाया जाएगा तो माइस जो है वो अलाइव होता है क्योंकि डीएनए जो है वो क्या होगा यहाँ पे डाइजेस्ट किया जाएगा बाय द डीएनए एंजाइम. ओके, यहाँ पे आप देखोगे कि ओनली डीएनए वाज एबल टू ट्रांसफॉर्म हार्मलेस स्ट्रेन आर इनटू डेडली स्ट्रेन एस प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम प्रोटीएजेस. ओके, and RNA digesting enzyme RNAs did not affect transformation. RNAs का कोई भी काम नहीं है, protease का भी कोई काम नहीं है, है ना particularly. तो transformation किसने किया genetic material का, DNAs ने किया. DNAs क्या करेगा, transformation करेगा. So DNA digest with DNAs did inhibit transformation. किसने inhibit किया transformation, DNA digested with DNAs and suggesting that DNA caused the transformation. And here finally we got the proof that DNA is the genetic material. So agar aapko koi bhi doubt hai regarding this video, you can put your questions in comment box. I'll definitely try to solve them. And thank you so much for attending this video. Like our YouTube channel Empower Education,
and don't forget to subscribe for getting new videos, short videos for making our education very enjoyable. Okay, so like, share and subscribe, or comment bhi likhna mat bhulna. Theek hai, thank you.